स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? होप यू ऑल आर गुड। सो स्टूडेंट्स, आज जो हम स्टोरी पढ़ रहे हैं उसमें देखेंगे कि एक फॉरेस्ट में कौन ज़्यादा पावरफुल है। सो स्टूडेंट्स, आज हमारे चैप्टर का नाम है बेस्ट एनिमल। In this lesson, you will read a story about a quarrel between jungle animals to prove who is the best of all. Finally, we see that animals are afraid of teeny creatures like bee and wasp. So, इस लेसन में हम पढ़ेंगे किस तरीके से जंगल में है एनिमल्स आपस में लड़ रहे होते हैं, ये प्रूफ करने के लिए कि उनमें से कौन ज़्यादा पावरफुल या बेस्ट है। और इन द एंड हमें क्या पता चलता है कि बीज और वास्प जैसे छोटे छोटे क्रिएचर जो है सबसे ज़्यादा पावरफुल है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड आवर चैप्टर। Roar, growl the lion. Each and everyone is afraid of me. शेर दहाड़ते हुए कहता है कि सब के सब मुझसे बहुत ज़्यादा डरते हैं। Rum, trumpet the elephant wildly. I'm very huge. Everyone is afraid of me. जो एलिफेंट दहाड़ते हुए कहता है कि मैं सबसे बड़ा हूँ इसलिए सब मुझसे डरते हैं। No one can run faster than me. Hence everyone is afraid of me. Snail the cheetah. और चीता कहता है कि मैं सबसे ज़्यादा फास्ट दौड़ता हूँ इसीलिए जो सब मुझसे डरते हैं। Growl. Growled the tiger, showing his teeth. Whoever dare to cross my path, I will gobble them. अब जो टाइगर है वो चिहाड़ते हुए कहता है कि मेरे जो टीथ है वो बहुत ज़्यादा शार्प है, तो कोई भी होगा मैं उन्हें जो है खा जाऊंगा, इसलिए सबसे ज़्यादा जो है मैं पावरफुल हूँ। एंड व्हाट अबाउट मी? आई टू फ्राइटन एवरीवन फॉर द पैंथर। और पैंथर कहता है कि मैं भी सबको डरा देता हूँ इसलिए जो है मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल हूँ। स्क्रीच स्क्रीच द ईगल फ्रॉम द ओल्ड ओक ट्री। और ओल्ड ओक ट्री पर बैठी हुई जो ईगल होती है वो भी चिल्लाकर कहती है कि मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल हूँ। एवरीवन फ्लाइज अवे व्हेन आई स्पूप डाउन suddenly. Nothing escapes from my sharp and focused eye. All are afraid of me. और जो ईगल कहती जैसे ही मैं आती हूँ और ऐसे पंजों से जो है किसी को भी जकड़ लेती हूँ उससे सब मुझसे डर जाते हैं, इसीलिए जो है मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल हूँ। Only the small creature are afraid of you, not me, snorted the elephant. The other also shook their head. और ईगल की इस बात पे एलिफेंट कहता है कि छोटे मोटे क्रिएचर तुमसे डरते होंगे, मैं तुमसे नहीं डरता। इस बात पर जो है सारे के सारे एनिमल्स जो है अपना सर हिलाते हुए हामी भरते हैं। No one approached me, said the jackal, but not one is afraid of you, said tiger. और टाइगर कहते कोई भी तुमसे नहीं डरता। The monkey was swinging on the top of an oak tree. You are not courageous, shouted the monkey. और जो मंकी जो ओक ट्री से लटक रहा होता है वो जैकल को कहता है कि तुम इतने करेजियस नहीं हो। Get down, snapped the wolf. और जो वुल्फ है मंकी को कहता है तुम नीचे आ जाओ। Me, squealed a new voice. Who's there? growled the tiger. और एक बहुत ही छोटी सी आवाज़ आती है मी, और टाइगर कहता है गुस्से में कि किसकी आवाज़ है? The mighty ant. I take a small rest inside your ear, dear elephant. I want to bite you, replied the ant. और आंट कहती है कि ये आवाज़ मेरी है, और वो एलिफेंट से कहती है कि क्या मैं तुम्हारी जो है ईयर में थोड़ी सी देर के लिए बैठ सकती हूँ, मैं तुम्हें खाना चाहती हूँ। No, tremble एलिफेंट फियरफुली। और एलिफेंट जो है बहुत ही डर से कहता है आंट को, नहीं मैं तुम्हें अपने कान में नहीं बिठाऊंगा। हेयर कम्स द एंट दैट ऑल ऑफ यू आर अफ्रेड ऑफ, स्क्रीम द मंकी। और मंकी जो चिल्लाते हुए कहता है कि तुम सब तो एक आंट से डरते हो। बज हिज द वास्प, आई शेल स्टिंग यू। और जो ये ततैया होता है या जो बी होते हो कहते हैं कि मैं तुम सबको डंक मार सकता हूँ। नो, येल्ड द रेस्ट ऑफ देम। और सारे एनिमल कहते हैं नहीं नहीं नहीं, हमारे साथ ऐसा मत करना। हेयर वी आर कमिंग, here we are coming, warned the ant, bee, wasps and mosquitoes together. और जो जितने भी ये बीज और स्मॉल इंसेक्ट्स होते हैं ये कहते हैं कि हम लोग आ रहे हैं, यानी कि सारे जो बड़े एनिमल्स हैं वो इन छोटे छोटे क्रिएचर से डर रहे हैं। एंड वुड यू रियली बिलीव इट, एवरीवन रन अवे इन द पॉजिटिव डायरेक्शन। और जैसे ही वो बोलते कि हम लोग आ रहे हैं और सारे के सारे जो है क्रिएचर्स इधर उधर भागने लगते हैं। सो स्टूडेंट्स, होप यू लाइक दिस चैप्टर। इससे आगे की रिविजन आप लोग खुद कीजिए।